आइए दोस्तों जानते हैं दुनिया के सबसे छोटे पक्षी हमिंग बर्ड के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें। नंबर 1, हमिंग बर्ड जिसे हिंदी में गुंजन पक्षी भी कहते हैं दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है। ये चारों दिशाओं में उड़ सकता है। नंबर 2, इसका साइज 5 सेंटीमीटर तक होता है। वहीं इसका वजन 14 से लेकर 20 ग्राम तक हो सकता है। यह पक्षी 5 सालों तक जिंदा रह सकता है। नंबर 3, ये एकमात्र ऐसा पक्षी है जो पीछे भी उड़ सकता है। नंबर 4, हेलीकॉप्टर की तरह ये पक्षी हवा में सीधा खड़ा भी हो सकता है, इसलिए इसे हेलीकॉप्टर बर्ड भी कहते हैं। नंबर 5, हमिंग बर्ड में दुनिया का सबसे छोटा दिल पाया जाता है। ये पक्षी खड़े खड़े सो भी सकता है।